आज हमारा हुला हुप को प्रैक्टिस करना सिखाऊंगी। ये है मेरी बहन पीहू, इसका नेक पर रियल नेम है पॉल। सो आज हम आपको हुला हुप करना सिखाएंगे। हेलो, मैंने तीली डाली है। दिखाने दो रे। इसने तीली डाली है कान में, कान ये दिखी नहीं ये पाउडर है इसका, ये देखो इसमें दिखेगी आपको दिख गई। चलो अब मैं आपको हुला हुप करना सिखाऊंगी। चलो चलो ओके गाइस, बाय बाय। मैं टीवी देखने जा रही। बाय गाइस, मेरे बूट्स। चलो अब आपको मैं कराऊंगी प्रैक्टिस। ओके, हुला हुप की प्रैक्टिस दिखाती हूँ कैसा है हमारा हुला हुप ऐसा है। देख ऐसा तो हम हुला हुप करना आपको सिखाएंगे। चलो फोन रख दिया, ये है हुला हुप। तो आज हम हुला हुप करना सिखाएंगे। That's my favorite part of the night. Come on. Oh, six is holding right there. Honestly, six is a massive number. I mean, two is two's a pretty big number. Think about it. How many pop tubes can hold my weight? One pop tube. Frick. One pop tube. Jeez. Two pop tubes. लेकिन मुझे स्कूल में हद से ज़्यादा बोल रहा था, तो मैंने दिमाग में किया। उस दिन मैंने अपनी ऑस्कर विनिंग एक्टिंग दिखा दी और सभी को सचमुच लगा कि मैं उल्टियाँ कर रही हूँ। क्लास टीचर ने मेरी मम्मी को कॉल लगाया और मैं एक दिन मुझे स्कूल में हद से ज़्यादा बोल रहा था, तो मैंने दिमाग में नाटक किया। उस दिन मैंने अपनी ऑस्कर विनिंग एक्टिंग दिखा दी और सभी को सचमुच लगा कि मैं उल्टियाँ कर रही हूँ। क्लास टीचर ने मेरी मम्मी को कॉल लगाया और मेरी मम्मी मुझे पिकअप करने आई। जैसे ही मैं घर पहुंची, हाँ, आपको दिखाई दे रही हूँ। देखो कपड़े बदल के मैं नीचे अपने साइकिल के पास गई। तो मेरी कॉलोनी में एक बड़ा सा स्लोप था जिसके आगे एक स्पीड ब्रेकर बन रहा था। तो मैंने सोचा कितना मजा आएगा अगर मैं फुल स्पीड में इस पे साइकिल चला दूं। बीइंग अ वुमन ऑफ माय वर्ड्स, आई डिड इट। मेरी साइकिल उस स्पीड ब्रेकर से इतनी ज्यादा हवा में उड़ गई और मेरा टेम्परेरी घर बन चुका था। घुटने और सर पे बहुत ज्यादा चोट लगी थी, पर दर्द से ज्यादा डर लग रहा था कि मेरी माँ मुझे इससे ज्यादा पीटने वाली है। लेकिन मुझे स्कूल में ठीक है, अब आपको हाथ अपना ऐसे, इसको अगर आपको ऐसे यूं घुमाना है ऐसे, तो आपको अपना हाथ बस ऐसे लेफ्ट से ऐसे पुश करना है और ऐसे ऐसे, और लेफ्ट वाला हाथ घुमाना है तो आपको राइट से पुश करके इसको लेफ्ट से घुमाना है। सबसे पहले मैं मैकडॉनल्ड्स चला गया, वहाँ मुझे फ्री में एक हाँ, आइसक्रीम मिल अगर गई। आपको ऐसे ही वाला चला गया, फिर उन्हें थैंक यू बोल के मैं स्टारबक्स चला गया और वहाँ उन्होंने मुझे पूरा बर्थडे सरप्राइज दे दिया और एक स्पेशल ड्रिंक बनाई। पर मेरा बोर्नवीटा बेटर है। अब खाने के अलावा मुझे देखना था और क्या फ्री में मिल सकता है। इतनी धूप में मैंने सोचा सनग्लासेस लेकर वो भी मुझे फ्री में मिल गए। फिर स्कूल के बच्चों ने मुझे बर्थडे के लिए चॉकलेट दे दी। इससे तो स्कूल की याद आ गई। और इसके बाद फिर ऑटो वाले भैया ने मुझे फ्री ऑटो की राइड दी, मुझे मॉल तक छोड़ा। आपको बस अपनी गर्दन बर्थडे के बारे में बता के मुझे फ्री में गेम्स खेलने की मिल गई एंड फिर मैंने कौन सीख गया। मेरा कॉन्फिडेंस इतना हाई हो गया था कि मैं फरारी के शोरूम के बाहर पहुंच गया। और ये देखने के लिए कि मुझे और क्या आप अपना स्लो करके इसको बहुत मजा आएगा। आज मेरा बर्थडे आप इसको ऐसे करना है, आपको इसको लेफ्ट से पुश करके ऐसे करना है, दोनों हाथ से कर सकते हो आप। और इसको ऐसे राइट से पुश करके लेफ्ट से राइट से पुश करके इसको लेफ्ट से करना है। मेरा सर घुमाए, कैसे वापस कोहिनूर ले आए, इंडिया का कैच वर्ल्ड कप जिताए। कोनी वाला करना है तो आपका सेम है, बस यहाँ पे ले आओ, इधर साइड
हैं ऐसे यूं करो करते वक्त मेरा सर घुमाए कैसे वापस कोहिनूर ले आए मेरा क्या हुआ जाए चाय लाने के लिए मुझे जाना है मेरा सूट नहीं किसी बैग बनाए थैंक्स फॉर वाचिंग Thanks for watching for this video. For this video, subscribe to my channel, like, share, subscribe. Bye. मुस्कुराए कभी करते वक्त मेरा सर घुमाए कैसे वापस कोहिनूर ले आए Bye.